अगर आपके पास आईफोन है और आपके चार्जिंग प्लग में कुछ कचरा भरा पड़ा है तो आप इसे इस तरीके से कुछ निकाल सकते हैं कि जिससे कि आपको चार्जिंग प्लग में कोई दिक्कत ना हो। एक सुई को या कोई पिन हो, इस तरीके से अपना उस रुई को निकाल सकते हैं गंदगी को। ये देखिए इसके अंदर कितना कचरा भरा हुआ है, जो कि चार्जिंग प्लग लगाने में बहुत इशू होता है। ये इसकी सबसे बड़ी कमजोरी है चार्जिंग प्लग की, जिसे आप इस तरीके से साफ कर सकते हैं। एक ब्रश ले लें जिससे कि ये साफ हो जाएगा स्पीकर और चार्जिंग की केबल। इस तरीके से आप साफ कर सकते हैं इसे। अब देखते हैं कि किस तरीके से चार्जिंग प्लग पकड़ता है। देखिए आपका आईफोन, आप अपना फ़ोन चार्जिंग प्लग पर लगाएं और चार्जिंग प्लग लगाकर उसे दबा के देखें और आपका चार्जिंग काम करना, वर्क करना चालू कर देगा और ये आपका फ़ोन बिल्कुल ओके।